हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। इट्स मी लाइबा और आप देख रहे हैं लाइबा हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। फ्रेंड्स, बाज लोग काबिल अज़ वक्त बूढ़े होना शुरू हो जाते हैं, चेहरे पर झुर्रियां नमूदार होने लगती हैं। तरह तरह के बाजारी क्रीम और टोटकों को इस्तेमाल करने के बावजूद स्किन की खूबसूरती और दिलकशी वापस नहीं आती। लेकिन आप परेशान ना हो, क्योंकि आज आपको बता रही हूँ ऐसा आसान टोटका जिस पर अमल करके आप हसीन और जवान नजर आ सकते हैं। जिल्द से झुर्रियां और बड़ी उम्र के असर खत्म करने का ये आसान नुस्खा है, जिस पर बाकायदगी अमल करने से आप अपनी उम्र से 10 साल कम नजर आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, पर इससे पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरे डेली की नोटिफिकेशन आप लोगों को आसानी से मिलती रहे। इसके लिए आप लोगों को सिर्फ 2 चीजों की जरूरत है। आपने एक बाउल लेना है, बाउल में आपने 2 टीस्पून चावल का आटा डालना है। अब इसमें आपने इतना शहद मिला लेना है कि ये एक मास्क की शक्ल में आ जाए। ये देखिए, ये एक मास्क की शक्ल में आ गया है। अब आपने इसको यूज कैसे करना है, आपने रात को सोने से पहले इस मास्क को अपने चेहरे पे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद अगर ड्राई हो जाए तब भी आप इसको धो सकते हैं। अगर आप कहते हैं कि सुबह सुबह भी आप इसको धो सकते हैं। इससे आपकी स्किन की जो ड्राइनेस है वो भी खत्म हो जाएगी, क्योंकि स्किन बहुत ज्यादा जब खुश्क हो जाती है तो उससे झुर्रियां नमूदार हो जाती हैं, स्किन फट जाती है। इसकी वजह से स्किन पे झुर्रियां नमूदार होना शुरू हो जाती हैं। हम अपनी स्किन का बिल्कुल ख्याल नहीं रखते। हमारा तो डेली वर्क होता है कि हम घर के सारे काम काज करें, और इसकी वजह से हम अपने स्किन पे या अपनी बॉडी पे बिल्कुल भी नजर नहीं डालते कि हमारी स्किन कितनी खराब हुई है। अगर आप ये हफ्ते में 3 दफा इस्तेमाल कर ले तो इससे आपकी जो झुर्रियां है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। आप इतनी जवान और हसीन नजर आएंगे कि लोग आपकी उम्र का अंदाजा भी नहीं लगा सकेंगे। इस टोटके को अगर आप हफ्ते में कम से कम 3 बार लगाएं, इंशाल्लाह बढ़ती उम्र के असरात बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, ट्राई जरूर कीजिएगा, मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।